एक नन्ही चिड़िया पहाड़ के किनारे बसे गांव में रहती थी। उसके पंख छोटे थे लेकिन हौसले बहुत बड़े। एक दिन तेज आंधी आई और गांव की बत्तियां बुझ गईं। लोग घबरा गए। नन्ही चिड़िया ने अपनी तेज उड़ान से एक-एक घर तक संदेश पहुंचाया और सबको सुरक्षित जगह पर इकट्ठा किया। सुबह सूरज निकला तो गांव फिर रोशन हो गया। सबने उस चिड़िया का धन्यवाद किया। उस दिन सबने सीखा